हेलो फ्रेंड्स, मीशो फाइंड्स में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ फ्रिज मैग्नेट, वो भी दो टाइप में। इस प्रोडक्ट का कोड आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसमें आपको दो टाइप के फ्रिज मैग्नेट है। इस सबसे पहले वाला जो है, इसके अंदर आपको 4 पीसेस मिल जाएगा, वो भी 135 रुपीज़ में। और सेकंड वाला जो है, इसमें 7 पीसेस मिल जाएंगे, वो भी 144 रुपीज़ में। इसकी क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, ये स्ट्रॉन्ग भी है। इसके पीछे आपको मैग्नेट लगा है, चाहे तो आप इसे एज अ फ्रिज मैग्नेट भी यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो आप इसे डबल टेप लगा के कहीं पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो लिंक के लिए कमेंट करें। थैंक यू।